सो हेलो फ्रेंड, आ चुकी हूँ मैं अभी ऊटी रेलवे स्टेशन। अब मैं यहाँ पे कर रही हूँ टॉय ट्रेन का वेट। अब हमारी ये ट्रेन आ चुकी है और मैं बहुत एक्साइटेड हूँ इस ट्रेन पे बैठने के। आ जाओ जल्दी आ जाओ। अब ये मैं चढ़ी ट्रेन पे। अब मैं कर देती हूँ बाय बाय, क्योंकि यहाँ पे तो कोई था नहीं। मैं सोची स्टेशन को ही बाय बाय कर दूँ। अब यहाँ पे सारे यात्री अपने अपने सीट पे विराजमान हो चुके और ट्रेन चलते ही मैंने देखा कि ये दीदी लटक के फोटो शूट कर रही थी। मेरे भी मन में ख्याल आया कि मैं भला पीछे कैसे रह सकती हूँ, लेकिन मेरी इतनी अच्छी किस्मत कहाँ, मेरे टाइम आते ही ट्रेन ही रुक गई। ट्रेन नहीं चल रही है, कोई बात नहीं, मैं कुछ खा लेती हूँ तब तक। ट्रेन चलते ही भला मैं कैसे पीछे रह सकती थी। तो भाई मैंने भी अपना शौक पूरा कर लिया। अब मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए राधे राधे, जय श्री कृष्णा, बाय बाय।